सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल अनमोल व्लॉग्स विद न्यू वीडियो। सो दोस्तों, ये हमारी डेली व्लॉग की थर्ड व्लॉग। दोस्तों, इस व्लॉग में मैं व्लॉग नहीं बना रहा क्योंकि दोस्तों मैंने एक व्लॉग सर्दियों में बना के रखी थी। वो दोस्तों इतनी अच्छी व्लॉग थी ना, पर मैं दोस्तों वो डाल नहीं बोल गया। एक रीज़न था, वो भी आपको बताऊँगा बाद में। सो दोस्तों, आप वो देख के बताइए कैसे लगी वो व्लॉग। पूरी ट्रैक्टर वाली व्लॉग है। सो अभी मैं वो व्लॉग चलाऊँगा। इतनी ठंड थी ना दोस्तों वो व्लॉग में। तो गाइस वो व्लॉग देखिए और उसके बाद बताइए। अरे कोई बाबे चल रहे होंगे नाल अपना जश्न भरा भी जश्न भरा थले अपना हीरो हांडा वो चलते ही दोनों दुकानें कितने जावांगी। वीडियो शूट करना अपना जश्न भरा जिस करना। तो दोस्तों बस अभी घर के बाहर आया हूँ। ये देखिए बाल भी पूरे ख़राब हो रहे हैं। बहुत थक गए दोस्तों। मिलता हूँ और मैं थोड़ी देर में। तो दोस्तों अभी अगला दिन है। रात को मैं व्लॉग एंड करने भूल गया था। मैं सोचा कि चल सुबह एंड कर दूंगा। और कल दोस्तों बहुत मज़ा आया। सो दोस्तों अगर इतनी सी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिए और
चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। दोस्तों टेक केयर, बाय, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।